तो दोस्तों ये IX 28% डाउन रहा आज, बट ऐसा क्यों? आइए सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। इसकी वजह है CREC का एक रूल। CREC एक इलेक्ट्रिक कमीशन है, इन्होंने एक रूल पास करा जिसमें इन्होंने परमिशन दे दिया है मार्केट कपलिंग का। तो इसे सिंपल लैंग्वेज में समझे तो 3 पावर एक्सचेंज है, IEX, HPX, PXIL, और इन तीनों में से IX के पास सबसे बड़ा मोनोपोली है 85% के अप्रोक्स। IES अपने अकॉर्डिंग प्राइस डिसाइड करती है, बट तो इस रूल के बाद ये प्राइस डिस्कवरी का अपॉर्चुनिटी तीनों एक्सचेंज के पास चले जाएगा और इसका बेनिफिट IX को नहीं मिलेगा। इसी वजह से IX आज 28% डाउन रहा। ऐसी और वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।